ମଧ୍ୟାହ୍ନ ଖବରକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ନିବେଦିତା। ବୁଲେଟିନ ଆରମ୍ଭ କରିବା ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସରୁ। ପାଣିରେ ବୁଡ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ହୋଇଥିଲା ମନୀଷ ଅନୁରାଗଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ। କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସକୁ ପୋଷ୍ଟମର୍ଟମ ରିପୋର୍ଟ ହସ୍ତାନ୍ତର କଲା ଏମ୍ସ। ମାତ୍ରାଧିକ ମଦ୍ୟପାନ କିମ୍ବା ହୃଦଘାତରୁ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଥିବା ରିପୋର୍ଟରେ ସୂଚନା। ସେପଟେ ଘଟଣାରେ ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ବାନ୍ଧିଲା ପୋଲିସ। କଟକରେ କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସର ଏନକାଉଣ୍ଟର। ବାଲିକୁଦା ଅଞ୍ଚଳର ଦୁର୍ଦ୍ଦାନ୍ତ ଅପରାଧୀ ରାକେଶ ଦାସ ଆହତ। ଅଭିଯୁକ୍ତ ଠାରୁ ଗୋଟିଏ ବନ୍ଧୁକ ଓ ତିନି ରାଉଣ୍ଡ ଗୁଳି ଜବତ। ରାକେଶ ନାଁରେ ବିଭିନ୍ନ ଥାନାରେ ରହିଛି ଏକାଧିକ ମାମଲା। ଆନନ୍ଦପୁରରେ ଚାଞ୍ଚଲ୍ୟ। ଘରୋଇ କଳିରୁ ମହିଳାଙ୍କୁ ଦେଢ଼ଶୁର ହତ୍ୟା କରି ବୈତରଣୀ ନଦୀରେ ଭସାଇ ଦେଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ। ଅମାରଙ୍କ ଘାଟରୁ ମହିଳାଙ୍କ ଅଧା ମୃତଦେହ ଉଦ୍ଧାର। ଅଭିଯୁକ୍ତ ଦେଢ଼ଶୁର ଫେରାର। ରାଜ୍ୟରେ 400 ତଳକୁ ଖସିଲା ଦୈନିକ ସଂକ୍ରମଣ। 24 ଘଣ୍ଟାରେ 358 ନୂଆ ପଜିଟିଭ। ଖୋର୍ଦ୍ଧାରୁ ସର୍ବାଧିକ 186। 18 ବର୍ଷରୁ କମ୍ 47 ସଂକ୍ରମିତ। ସେପଟେ ପୁଣି ତିନି ଜୀବନ ନେଲା ଭାଇରସ। ମାଙ୍କୁ ମେଲାଣି ସରିଲା ଦଶହରା। ଆଜି ଧରାଧାମରୁ ବିଦାୟ ନେଉଛନ୍ତି ଜଗଜନନୀ ମା ଦୁର୍ଗା। ବିସର୍ଜନ ପାଇଁ ଟ୍ୱିନ୍ ସିଟିରେ ଅସ୍ଥାୟୀ ପୋଖରୀର ବ୍ୟବସ୍ଥା। ଆଜି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ ଜନ୍ମଦିନ। 67 ବର୍ଷରେ ପାଦ ଦେଲେ ନବୀନ। ଜନ୍ମଦିନରେ କୋଭିଡରେ ମୃତ ପରିବାରକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବାକୁ ଆହ୍ୱାନ। ସେପଟେ ଜନ୍ମଦିନ ନ ପାଳିବାକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ନିଷ୍ପତ୍ତି। ନବୀନ ନିବାସ ନ ଆସିବାକୁ କଲେ ନିବେଦନ। ଏବଂ ଆଜିଠୁ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶ ରାମପୁରରେ ହୁନର ହାଟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ଉଦ୍ଘାଟନ ପାଇଁ ଉପସ୍ଥିତ ରହିବେ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ। ପାରମ୍ପରିକ ପଦ୍ଧତିରୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ଦେଶୀ ଦ୍ରବ୍ୟର ବଜାର। ଦେଶର କାରିଗରଙ୍କୁ ମିଳିବ ସୁଯୋଗ ସହ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ। ବୁଲେଟିନ ଆରମ୍ଭ କରିବା ସେହି ବଡ଼ ଖବରରୁ। ଭୁବନେଶ୍ୱରର ବହୁ ଚର୍ଚ୍ଚିତ ମନୀଷ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟଣା। ପାଣିରେ ବୁଡ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ହୋଇଥିଲା ମନୀଷ ଅନୁରାଗଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ। ଆଜି କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସକୁ ପୋଷ୍ଟମର୍ଟମ ରିପୋର୍ଟ ହସ୍ତାନ୍ତର କରିଛି ଏମ୍ସ। ମାତ୍ରାଧିକ ମଦ୍ୟପାନ କିମ୍ବା ହୃଦଘାତରୁ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଥିବା ରିପୋର୍ଟରେ ସୂଚନା ରହିଛି। ତେବେ ଅନ୍ୟପଟେ ଘଟଣାରେ ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ଗିରଫ କରିଛି ପୋଲିସ। ଗିରଫ ଅଭିଯୁକ୍ତ ହେଲେ ଦିନେଶ ମହାପାତ୍ର ଓରଫ ଲିଟୁ, ମୃତ୍ୟୁଞ୍ଜୟ ମିଶ୍ର ଓରଫ ମୁନ୍ନା ଓ ଅମ୍ରିତ ବିଶ୍ୱାଳ। ହତ୍ୟା, ଷଡ଼ଯନ୍ତ୍ର ଓ ପ୍ରମାଣ ନଷ୍ଟ ଅଭିଯୋଗରେ ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ଗିରଫ କରିଛି କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସ। ଆଜି ଏମାନଙ୍କୁ କୋର୍ଟ ଚାଲାଣ କରାଯାଇପାରେ। ପୁଣି ଥରେ କହି ରଖୁଛୁ ବଡ଼ ଖବର ଯାହା ପହଞ୍ଚୁଛି। ଭୁବନେଶ୍ୱରର ବହୁ ଚର୍ଚ୍ଚିତ ମନୀଷ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟଣା। ପାଣିରେ ବୁଡ଼ିବା ପୂର୍ବରୁ ହୋଇଥିଲା ମନୀଷ ଅନୁରାଗଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ। ପୋଷ୍ଟମର୍ଟମ ରିପୋର୍ଟ କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସକୁ ଏମ୍ସ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ ହସ୍ତାନ୍ତର କରିଛନ୍ତି। ପୋଷ୍ଟମର୍ଟମ ରିପୋର୍ଟରେ କ'ଣ ବାସ୍ତବିକ ଉଲ୍ଲେଖ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଯାହା ସୂଚନା ରହିଛି ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ବଡ଼ ଖବର ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ଆସି ସାମ୍ନାରେ ପହଞ୍ଚିଛି ଯେ ମନୀଷ ଅନୁରାଗ ସେଦିନ ରାତିରେ ତାଙ୍କୁ ବ୍ୟାଚଲର ପାର୍ଟି ଦେବା କଥା କହି ସାଙ୍ଗମାନେ ଡାକିଥିଲେ ଏବଂ ସେଠାରେ ତାଙ୍କର ବିଲ୍ ହୋଇଥିଲା 7400 ଟଙ୍କା। ଏବଂ ଦୁଃଖର କଥା, ସାଙ୍ଗମାନେ ବ୍ୟାଚଲର ପାର୍ଟି ଦେବା ପାଇଁ ଡାକିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ଟଙ୍କା ନ ଦେଇ ସେମାନେ ଫେରି ଯାଇଥିଲେ। ଏବଂ ପରେ ପରେ ମନୀଷ ବାପାଙ୍କୁ ଫୋନ୍ କରି ସେ ଟଙ୍କା ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ତାପରେ ସାଙ୍ଗମାନେ ଯେତେବେଳେ ହୋଟେଲରୁ ପଳାଇ ଯାଇଥିଲେ ଏବଂ ତାପରେ ମନୀଷ ଚାଲି ଚାଲି ଯାଇଥିଲେ। ଏ କଥାକୁ ନେଇ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ଯୁକ୍ତିତର୍କ। ଏ କଥାକୁ ନେଇ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ଟକ୍ରାଟକ୍ରି ପରିସ୍ଥିତି। ସେ ତାପରେ ବାଟରେ ଜଗି ରହିଥିବା ସାଙ୍ଗମାନେ ତାଙ୍କୁ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ ମନୀଷ ଗାଁ ଭିତରେ ଅର୍ଥାତ୍ ପାତ୍ରପଡ଼ାର ଗାଁ ଭିତରେ ଲୁଚି ଯିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଏମିତି କିଛି ପରିସ୍ଥିତି ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଉପୁଜିଥିଲା, ସେ ଲୁଚି ପାରିନଥିଲେ ଏବଂ ଦୌଡ଼ୁ ଦୌଡ଼ୁ ବାଟରେ ତାଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ମାଡ଼ ମରାଯାଇଥିଲା ସେତେବେଳେ ହିଁ ତାଙ୍କର ପ୍ରାଣ ଚାଲିଯାଇଥିଲା, ଅର୍ଥାତ୍ ସେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଥିଲେ। ସାଙ୍ଗମାନେ ଏହାପରେ ପୂର୍ବ ଭଳି ତାଙ୍କ ହାତରେ ଘଣ୍ଟା ପିନ୍ଧାଇଥିଲେ, ତାଙ୍କ ଆଖିରେ ଚଷମା ପିନ୍ଧାଇଥିଲେ ଏବଂ ଜଣେ ଭଲ ମଣିଷ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ପାଣିରେ ବୁଡ଼ି ରହେ ସେହିଭଳି ହିସାବରେ ତାଙ୍କୁ ପାଣିରେ ବୁଡ଼ାଇ ଦେଇଥିଲେ। କିନ୍ତୁ କେହି କେବେ ବୁଝିନଥିଲେ, ଜାଣିନଥିଲେ ଯେ ଏ କଥା ପାଖରେ ପୋଲିସ ପହଞ୍ଚିବ ଏବଂ ଏହାର ପୁରା ସନ୍ଧାନ ବାଟେଇ ବାଟେଇ ପୋଲିସ ଅପରାଧୀଙ୍କୁ ସାମ୍ନାକୁ ଆଣିବ। ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ସେମାନଙ୍କୁ କୋର୍ଟ ଫରୱାର୍ଡ଼ କରାଯିବ। କିନ୍ତୁ 35,000 ଟଙ୍କାର ହୋଟେଲ ବିଲ୍ ନୁହଁ, 7,400 ଟଙ୍କାର ହୋଟେଲ ବିଲ୍ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ ବାପାଙ୍କ ପାଖରୁ ଆଣିଥିବା 8,000 ଟଙ୍କାରୁ 7,400 ଟଙ୍କାର ବିଲ୍ ଦେଇଥିଲେ ମନୀଷ। ଏବଂ ପରେ ପରେ ସାଙ୍ଗମାନେ ବ୍ୟାଚଲର ପାର୍ଟି ଦେବା କଥା କହିଥିଲେ ଏବଂ ସାଙ୍ଗମାନେ ଯେତେବେଳେ ଟଙ୍କା ନେଇ ଧୋକା ଦେଇ ଚାଲିଗଲେ ସେତେବେଳେ ହିଁ ଏ କଥା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଲା ଏବଂ ମନୀଷ ତାଙ୍କ ଉପରେ ଉତ୍କ୍ଷିପ୍ତ ହେଲେ। ଏବଂ ଆଗେ ବାଟରେ ଜଗି ରହିଥିବା ସାଙ୍ଗ ଏବଂ ଅପେକ୍ଷା କରିଥିବା ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଛି
प्रथमे आक्रमण करथिले एवं परे समस्त समाने मिसिथिले एवं मनीष को आक्रमण करिया को चेष्टा करथिले परे परे मनीष दौड़ी दौड़ी जितने लुचिया को चेष्टा करे सेते बळे कोनसी प्रकार आक्रमण परिस्थिति हो नले हार्ट अटैक हो किंबा अणनिश्वास हो ए प्रकार परिस्थिति रे से मृत्युवरण कले एवं परे परे जितने बळे मनीष को मृत्यु होला मनीष को कोनसी प्रकार मनीष को मृत्यु को पुलिस आखिरु हजई देवा पई अड़ई देवा पई सेमाने पूर्व भळी मनीष को आखिरे चश्मा एवं हाथ रे घंटा पिंधेले एवं जड़े सुस्थ मनीष जो भाई भाव में पाने बुड़ जाए से भाव में बुड़े होटेल स्वागतम आसी रही थे और परवर्त मुहूर्त में जमापड़ा यह संपूर्ण कथ प्रकृत घटना कौन घटी वर्तमान समय आम कहीपर जो बड़ खबर बैचलर पार्टी देवाई सांग डाकि बैचलर पार्टी में जितेबाला फिल 7400 टंका होता से टा नई सांग पलि जावापर एक कथा बहुत खराब लगी बार कर्मचारी मैंने मोबाइल अटक रखी बंधक रखी परवर्त समय बापा को फोन करते जो बाटे लुचि रही सांग मारधर करते से पिता नवीन दास को फोन करते बापा मत सांग माड़ मार्च से अभोग करता सतला परवर्त मुहूर्त में पत्रपड़ार गाँ भितर के स्थान में लुचि जावाई जिते चेषा करते चेषा सफल हो पार ना परवर्त मुहूर्त में सांग को आसी से आक्रमण हो कि दौड़ा धपड़ा होकर हाटचोक पारे ना अणनिश्वास कौन प्रकार मृत्युवरण करूँ सांग सब घटना को लुचाई एड़ेवाप पानी भितर पूर्व भली जमी चशमा पिंधे जमी हाथ में घंटा था से ही हिसाब से बुड़े से भाते बुझीते कई बोध हुए किसी जापर ना कि निश्चित भाव पुलिस पाखे पहुंची और तीन जन को बर्तमान गिरफ्त कराई एवं आम कहीपर जो बैचलर पार्टी आसी मनीष तर मृत्यु बरण कर सांग जो बैचलर पार्टी देवाई डाकि सांग धोखा दे 7400 टंकार बिल नद सीधा सड़क से होटेल पलि जाते परवर्त मुहूर्त में मनीष होटेल तीनटा 29 समय बाहर पर सांग न पाई लिफ्ट जोगे चली चली जाते लिफ्ट में जाऊ लोकों पाखे सब सतकथा कही है घटना होता यही परिस्थिति उपजीला परे परे बाटरे लिफ्टे गला बेले सांग भेटी और परवर्त मुहूर्त में सांग मित्रे दौड़ा धंपड़ा गोड़ागोड़ी चली जो मनीष को गोड़ा चित्र सीसीटीवी रे कहीदी परवर्त मुहूर्त में मनीष मृत्यु होगापर से पुणि थे कार जगे जाते पाने बुड़ाई चेषा करते पूर्व भली चश्मा पूर्व भली हाथ में घंटा और जोता सब पिंधे देवापर यह परिस्थिति उपजीला और निश्चित भाव आम कहीपर बैठा खूब कम समय भितर आउ डीसीपी सामाजिक सम्मेलन करेंगे आउ जहाँ तथ्य रही एक कथ को सामना को आने कि बर्तमान समय बड़ खबर गुरुत्वपूर्ण खबर मनीष को बैचलर पार्टी को डका जाता इनविटेशन दि जाता जे बैचलर पार्टी से जोग दिंतु और बैचलर पार्टी से 7400 टंकार बिल हो सारापर सांग ठकी बाहर को पलि जाते जो बिल को से बापा फोन कर टा आठ बिल पेमेंट करते परवर्त मुहूर्त में बिल पेमेंट कर सारापर सांग उत्क्षिप्त हो जो बाहर को गले से कौन प्रकार सांग सहित देखाईला से जुक्तर्क होता और समस्या सृष्टि होता जो समस्या को सामना कर पार मनीष गोड़े गोड़े माड़ मरा जाए समय कौन प्रकार मृत्यु होता है पोस्टमार्टम रिपोर्ट एक सामना को आश्चित भाव आम आ किसी समय भितर डीसीपी प्रतिक्रिया रखे और सीधा सड़क आम डीसीपी प्रतिक्रिया नवापी जा प्रकृत में डीसीपी कौन प्रतिक्रिया रखुं डीसीपी कौन प्रतिक्रिया रखुं सीधा सड़क आम डीसीपी ऑफिस जा सीधा सड़क आप दृश्य देखिपारे भुवनेश्वर डीसीपी वर्तमान ये घटना उपर पर्दा हटेबे जो कि प्रेस बृत्ति में आयोजन होती घटनास्थल एसीपी संजीव शतपथी उपस्थित अच्छा उमा शंकर दास डीसीपी उपस्थित अच्छा लगातार सात दिन धरी जो भाव में ये घटना जो भाव में चर्चार केन्द्रबिंदु पलटि और समस्त एक प्रकार आशंका करते प्रकृत में घटना कौन थे मनीष को मृत्यु मामला प्रकृत में हत्या ना दुर्घटना ना आउ कि घटना घटी पारे निहत भाव में खूब कम समय भितर प्रतिक्रिया मिल मनीष मृत्यु मामला उपर पर्दा हटव बहुत चर्चित मनीष मृत्यु मामला आज पर्दा हटव सब बड़ कथा हो बापा जो अभोग आणुते जे सांग भोजी करने को डाकि पूरा स्पष्ट और सांग बैचलर पार्टी आसतु बैचलर पार्टी जोग दिंतु मनीष भोजर आयोजन कर दुखर कथा जे मनीष को भोजर आयोजन कर सत किंतु मनीष को सहित कौन प्रकार सहित जुक्तितर्क कर होटेल रे जो 7000 टंकार बिल होता से 7000 टंकार बिल से नौ कह 7400 टंकार बिल मनीष बापा को फोन करते परवर्त मुहूर्त में मनीष बापा को फोन करापर बापा 8000 टाँग पठे 7400 टंका से बिल पे करते परवर्त मुहूर्त में सांग जो न नहीं पलि जाते से अधा बाटे
सांग मानक सहित देखाईला एवं तापर अनेक प्रकार परिस्थित को से सामना को करते परिस्थित को सामना करते परवर्त मुहूर्त देखाईला जे सांग माने तांकु माड़ मारी जो समय से बापा पाखक फोन करते माड़ मरा जा खूब शीघ्र प्रतिक्रिया मिल प्रकृत घटना उपर पर्दा हटव जे कमिशनरेट पुलिस किभली भाव में चेष्टा चलता ये घटना उपर पर्दा हटाया भुवनेश्वर डीसीपी वर्तमान समय सांबादिक सम्मेलन कर प्रतिक्रिया रखे मनीष दास मृत्यु घटना जहाँ स्पष्ट सूचना जदि आसुची किंतु डीसीपी पूरा क्लियर करेंगे कहीं जो अभियोग वरिष्ठ सांबादिक जे रही नवीन दास मनीष बापा जहाँ अभियोग आणुते जे भोजी करने को डाकि नहीं पु को हत्या करा कोटना कोटी या स्पष्ट आसुची जे मनीष को हत्या करा जो तीन जन को वर्तमान सुधा कमिश्नरेट पुलिस बांधि तबे बहु चर्चित मनीष मृत्यु घटना पानी रे बुड़ा पूर्व मनीष अनुराग मृत्यु होती आय पर आपदासक देखुं डीसीपी प्रतिक्रिया रखिए जो बास्तविक पूरा घटना कौन थी केमती मृत्यु है मृत्यु पक्षरे किए किए दायी पोस्टमार्टम रिपोर्ट जेहेतु कमिश्नरेट पुलिस को एम्स कर्तृपक्ष हस्तांतर करल्लेख कर प्रकृत कारण कौन होपे मनीष अनुराग मृत्यु पक्षर जेहेतु पोस्टमार्टम रिपोर्ट में अधिक मद्यपान कि हृदघात मृत्यु होता जहाँ रिपोर्ट आसुच्छी जे केमती मृत्यु है क्यों परिस्थिति है सांग कथा जो भाई भाव कह दस तारीख दिन इन्फोसिटी थाना मनीष अनुराग नामक जनक युवक निखोज हवा अपहरण हवा संबंध एक मामला रुजु होता तार तदंत प्रक्रिया जो चली गोटे मृत शरीर तमांड थाना अंतर्गत भगवानपुर गाँ पाखे पत्रपड़ा अंचल मिली परिचय स्पष्ट है जे से मृत शरीर टी अपहृत हो मनीष कर बोली घटना को तदंत करने स्पेशल स्क्वाड इनचार्ज संजीव शतपथी कमांड थाना कर्मचारी माने खंडगिरी थाना कर्मचारी माने एवं इन्फोसिटी आईएसी एक टीम गठन कराई तदंतर जना पड़ा घटना दिन संध्या साढ़े पांचटा बेले मनीष तांकर तीन जन सांगों सहित जाइले लक्ष्मी सागर अंचल प्रथम जाइले तापर अर्ली मॉर्निंग रे पात्रपड़ा अंचल गोटे होटेल को जाइले से तीन जन सांग अमृत प्रीतम विश्वाल दिनेश कुमार महापात्र एवं मृत्युंजय मिश्र दिनेश एवं मृत्युंजय से दु जन कंधमाळर से माने अमृतकर सांग डायरेक्टली एपर्यंत आगरु मनीष सहित चिन्हा परिचय होवार प्रमाण एपर्यंत मिली पारिने से दिगक तदंत करुचु तदंतर जहाँ जना पड़ा जो होटेल को जाइले से होटेल ले भितरे बिल पेमेंट को लेकिन पाटितुंड होता पर होटेल बाहर ये जो गंडगोल होता आरंभ होता होटेल भितर ताकू से माने मनीष को आक्रमण करते जहाँपर होटेल बाहर आक्रमण करते जहाद्वारा कि मृत्यु होता एवं तापर तांकर शरीर को प्रमाण नष्ट अभिप्राय रखिकी से पाखरे पोखरी रे फिंगी देते मृतक मनीष मोबाइल फोन टी एपर्यंत मिल पारिना ये जो तीन जन अभियुक्त अच्छा ताकि आम रिमांड रे आई आज प्रेयर करुचु सर केमी मारे कहीं कौन प्रकार इंजुरी ना देह जहाँ इनक्वेस्ट एवं पोस्टमार्टम जमापड़ी बाह्य
इंजुरी कौन शरीर जदि मिल पारिना कि जो भितर गंडगोल होता ठेलापेला होता ता फल मृत्यु होता जना पड़ सी आत्महत्या रूप देखा चेस्टा कले क्या मुहर चशमा लगे आखिर स्मार्ट वाच पिंधे सी मृत्युवरण कला मृत शरीर को प्रमाण नष्ट उद्देश्य रखी से पाखे जो पोखरी थी से पोखरी भितर फिंग पोस्टमार्टम रिपोर्ट को आम अपेक्षा करफएमटी रो विशेषज्ञ अच्छा सहित जहाँ चर्चा कराई डिस्कसन कराई जो गंडगोल होता मृत्यु पूर्वर गंडगोल हवा ये से उपस्थित रहा एवं डेड बॉडी को लुचेवाई पानी में फिंगा एवं आम पाखे जड़े आई विटनेस अच्छा जी कि घटना पर अदा कपड़ा रे देखी थे सीधा साल गोटे अच्छी मार मारे मृत्यु एपर् जहाँ तदंतर जमापड़ी माड़ मार जो मृत्यु पोस्टमार्टम रिपोर्ट अपेक्षा कर पोखरी को कहीं बाछले आगे पोखरी पाक जाते ना कौन पोखरी जान अच्छी नहीं से अंचल पोखरी थी नॉलेज तेणु बेसी दूर भी नुहे एरियल डिस्टेंस देखिले 500-600 मीटर घटनास्थल जी आम पाखे तथ्य मिली सीसीटीवी हो कि अन्न्य विटनेस हूँ होटेल भितर गंडगोल होता पाटितुंड होता होटेल बाहर मध्य झगड़ा होता सर से स्वागत टोटाल चारज जाते पत्रपड़ा जो होटेल को जाते टोटाल चारज जाते अमृत दिनेश एवं मृत्युंजय ये तीन जन सहित झगड़ा हवा पर मृत्युवरण जेहेतु एवं सेमाने तंको डेड बॉडी जो डिस्पोज ऑफ करचंती सेथि भी ए तीन जनों को गिरफ कराई आज कोर्ट फॉरवर्ड करा होत तंको रिपोर्ट को हमें अपेक्षा करछ पोस्टमार्टम रिपोर्ट कोन सर आबो कथा होछि पोस्टमार्टम रिपोर्ट हस्तगत हेई नै किंतु डॉक्टर को सहित हमर तदंत करी अधिकारी माने चर्चा करचंती सर आबो कथा होछि से जो बार पे जो चली थिला जोड़ा पुलिस कर्मचारी से बार चलाई थिले लेट नाइट जो चलवा जो बाल को सिल कराई बीएमसी कर्तृपक्ष को लिखाई ता व्यतीत आपड़ जो कहले पुलिस कर्मचारी संपृक्ति से बार चलार आम एडिशनल डीसीपी रैंक जड़े अधिकारी तदंत कर रिपोर्ट देवाई कही अधिकारी देखु सर कथा हूँ होटेल भितर को मैं से दिन अमृत दिनेश मृत्युंजय केमी मन सहित भेटाभेटी के एंटायर डे प्रोग्राम कौटी सन्या 5:30 यूनिवर्सिटी थाना अंचल भेटाभेटी होता सर कौन है सर सर मैं पटीर पात्रपड़ा सर कमी गले सर ठीक है सर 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 से बाहर के युवती चली चली जा नहीं घटना जो हैला आज फरवर्ड होती रिमांड रे आणबू तदंत प्रक्रिया संपूर्ण होना एपर्तंत आहरी तदंत कर जो आंगेल अच्छी आउ कौ कौ मैंने थे आउ किए किए विटनेस अच्छा प्रमाण कौन कौन मिल पार सब दिग्वि प्रमाण नष्ट करिया पई हत्यार सर पटियारो पात्रपडा सर केमती गले 5:30 जो बोलिस से स्टोरीटा सर कोन जो गाडी रे जाईतिले से गाडी को मध्य पुलिस जब्त करिचे से गोटे सियाज गाडी रे जाईतिले केमती कोन गले के मिसि गले सर अमृत विश्वनाथ रो भूमिका कोन रहथि अमृत विश्वनाथ तीन जन जको प्रेजेंट तार बाहर को तीन जन ले छ चार जन ले अमृत को मानस को
भुवनेश्वर डीसीपी उमाशंकर दास जहाँ प्रतिक्रिया रखुते मनीष अनुराग मृत्यु घटन ठेला पेला जो मनीष मृत्यु अर्थात कहुत हृदघात जो मृत्यु होती पारे जदिव पोस्टमार्टम रिपोर्ट वर्तमान पर्यंत कमिश्नरेट पुलिस हस्तगत होना किंतु मेडिकल कर्तृपक्ष सहित पुलिस आलोचना करी जहां सूचना आसी पहुंची जे मनीष अनुराग को कौटि ना कौटि हत्या कर कथा को एड़ाइबा गोटे नुआ रंग देवाई चश्मा पिंधाइबा सहित हाथ में स्मार्ट वॉच पिंधा जाता है और से जो पोखरी रही से फिंगी दिया जाता तेरे भुवनेश्वर बहु चर्चित मनीष मृत्यु घटना पानी रे बुड़ा पूर्व मनीष अनुराग मृत्यु जहां वर्तमान समय भुवनेश्वर डीसीपी उमाशंकर दास जहां प्रतिक्रिया रखुते प्रेसमिट मध्यम जहां सूचना देते जे पोस्टमार्टम रिपोर्ट वर्तमान सुधा हस्तगत होना अपेक्षा रही पोस्टमार्टम रिपोर्ट को जे स्पष्ट चित्र आसवे कौन उल्लेख कर किंतु एम्स कर्तृपक्ष सहित पुलिस अधिकारी आलोचना करछंती जहां से कहते तेरे अधिक आलोचना करवा आम प्रतिनिधि संतोष लगातार भाव अच्छा संतोष जो कथा कहुला जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आसी पहुंची सारी कमिश्नरेट पुलिस पाखे तेरे जहां प्रतिक्रिया सामना को आसूँ पोस्टमार्टम रिपोर्ट पहुंचने अपेक्षा रही देखु भुवनेश्वर डीसीपी सीधासलख प्रतिक्रिया रखिंट जे एजावत कौन प्रकार पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस हस्तगत होना एवं पोस्टमार्टम करुवा डाक्तर सहित आलोचना होती डाक्तर जहाँ कही से रिपोर्ट आधार में पुलिस तदंत चल डाक्तर एक कहते पाने पड़ा पूर्व मनीष मृत्यु होती बडी में पा पी जा पा पड़ा कौन प्रकार प्रमाण ना आक श्वासरुद्ध अणनिश्वासी हार्ट आटाक्रे भी कौन प्रकार मृत्यु होता पाए ये आशंका कराई जमी भुवनेश्वर डीसीपी प्रतिक्रिया रखिले जे तीन जन भितर गंडगोल होता एवं आम पूर्व आपण को कहूँ जे चारिज से बार को जाते तीन जन सहित ये थे चारिज होटेल बैचलर पार्टी देवाई डाकिले कि बिल देना से मैंने आग बाहरी गले ये बापा को फोन कर मोबाइल बंधक रखा बेले बिल देपर लिफ्ट मागि एका गले एका जावा समय से मैंने बाटर छकी थे से ही पार्टी झगड़ा जुक्ति तर्क आरंभ होता उभय उभय को धक्का मरामरी पेला ठेला आक्रमण प्रतिआक्रमण आरंभ होता यापर कौन सी परिस्थिति उपजीला जो से ही मनीष अनुराग मृत्यु होता परवर्ती समय सांग माने जो देखुं जे ठेला पेलार आक्रमण प्रतिआक्रमण में जनकर मृत्यु हो सारी ए घटना को सेने अड़ेवाई प्रमाण नष्ट पाने से बुड़े दे पूर्व भि मनीष जो भाई भाव में चश्मा पिंधे घंटा पिंधे जोता जमी से भाव में रखिदे परवर्त मुहूर्त ठीक 5:30 होटेल स्वागत आसी पहुँचीगले पर कंधमा फुलवाणी पड़े और जितेबाद जाणिले जे जड़े प्रत्यक्षदर्शी एक कथा सब कथ पुलिस को कही सारी जन सारी पुलिस बुझी सारी आत्मसमर्पण कले एक स्पष्ट भाव से हत्या करने कौन प्रकार इरादा रखि ना गोटे ठेला पेला परिस्थित ही मृत्यु हो कि हत्या षड्यंत्र रचि जो एक पुलिस स्पष्ट भाव कही सारे एवं इस प्रकार योजनाबद्ध भाव में हत्या हो नाला सांग भितर सामान्य बिल को जो ठेला पेला आक्रमण प्रति आक्रमण होता से ही मनीष अनुराग मृत्यु होती एक पूरा स्पष्ट भाव में कमिश्नरेट पुलिस पक्षर कहता ओके बहुत बहुत धन्यवाद संतोष जनाब रिपोर्ट जो आपको विस्तृत भाव सूचना देते वर्तमान पर्यंत कमिश्नरेट पुलिस पाखे पोस्टमार्टम रिपोर्ट हस्तगत होना जहाँ एम्स जो डाक्तर रिपोर्ट जहाँ पाखे रही सहित आलोचना करा से सूचना देते मनीष अनुराग पानी रे बुड़ा जो मृत्यु होनी बर पा बुड़ा पूर्व मृत्यु हो सारी खूब शीघ्र कमिश्नरेट पुलिस पाखे पोस्टमार्टम रिपोर्ट पहुंचा रिपोर्ट को अपेक्षा कर ओडिशार प्रीमियम ओटीटी सेवा कंचा लंकार शुभारंभ होगा सहित मनोरंजन क्षेत्र में नुआ परिवर्तन जाए प्लाटफर्म द्वारा नुआ नुआ वेब सीरीज और चलचित्र को ओडिया दर्शकों निकट में पहुंचाइबा प्रयास कर कंचा लंका आप उभय आंड्रॉइड और एप्पल आप स्टोर में उपलब्ध रही है। प्लाटफर्म ओडिया मनोरंजन क्षेत्र में बहु परिवर्तन आणिबो बोली संस्था पक्षरु कहा जाइछि।
ଘଟିଟି ହେଉଛି ଗୋଟେ ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଜିନିଷ ଯେଉଁଟାକି ଓଡ଼ିଶାରେ ଆଗରୁ ହେଇଥିଲା ଛୋଟ ମୋଟ, ବଟ୍ ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଆକାରରେ ବଡ଼ ରୂପରେ ହେଉଛି କଞ୍ଚାଲଙ୍କା, ଏବଂ ପିଓର ଓଡ଼ିଆ ଇମୋସନ୍କୁ ନେଇକି କରାହେଉଛି ସବୁ ବର୍ଗର ଦର୍ଶକଙ୍କ ପାଇଁ। ତା ଭିତରେ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ କରାହେଉଛି, ବୋଧେ ଆଜି ଏକାଥରେ ବୋଧେ 7 କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ତାଙ୍କର ରିଲିଜ୍ ହେଲା। ୱେବ୍ ସିରିଜ୍ ଅଛି, ଏକଦମ ଅପଡେଟ୍, ମାଇଥୋ ପାଖରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ରୋମାନ୍ସ ରୋମାନ୍ସ କମେଡ଼ି ସସ୍ପେନ୍ସ ଥ୍ରୀଲର ସବୁ ଅଛି। ଆଉ ବହୁତ ପଇସା ବି ନୁହଁ, ଯେହେତୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଓଟିଟି ପ୍ଲାଟଫର୍ମ, ଆପଣଙ୍କୁ ପଇସା ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ବଟ୍ ନର୍ମାଲି ନେଟଫ୍ଲିକ୍ସ ହଟ୍ଷ୍ଟାର୍ରେ ଯେମିତି ମାସକୁ 500-700, ଏଥିରେ ସେମିତି ନାହିଁ, ବର୍ଷକୁ 350 ଟଙ୍କା। କଞ୍ଚାଲଙ୍କା ଇଜ୍ ଏ ପିଓର ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଓଟିଟି ପ୍ଲାଟଫର୍ମ। ଆମର ପ୍ରମୋଟର୍ସ ଗ୍ରୁପ୍ ଆଣ୍ଡ ଏଜୁକେଟିଭ୍ସ ହାଭ୍ ଟେକେନ୍ ଏ ଡିସିସନ୍ ଯେ ଆମେ ଯାହା ଦେବୁ ସବୁ ଅରିଜିନାଲ୍ ନ୍ୟୁ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ଦିଆହେବ। ତେଣୁ ଆଜି ଯଦି କଞ୍ଚାଲଙ୍କା 7-8 ସିରିଜ୍ରେ ଆରମ୍ଭ କରୁଛି, ଏଭ୍ରି ୱିକ୍ ଏଭ୍ରି 10 ଡେଜ୍ ନୂଆ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ଦେବୁ, ନେକ୍ସଟ ବର୍ଷକ ପାଇଁ ନୁହଁ, 3 ବର୍ଷ ପାଇଁ ନୁହଁ, 5 ବର୍ଷ ପାଇଁ ନୁହଁ, ନେକ୍ସଟ 10 ବର୍ଷ ପାଇଁ କେବଳ ନୂଆ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ଦେଇ ଚାଲିବ। ଯାଜପୁର ପିହୁ ନିଖୋଜ ଘଟଣାରେ କେନ୍ଦ୍ର ମାନବାଧିକାର କମିଶନଙ୍କ ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହେଲେ ପିହୁ ମା ମୋନାଲିସା ନାୟକ, ତଦନ୍ତ ପାଇଁ ଅନୁରୋଧ କରିଛନ୍ତି। କହିଛନ୍ତି ପିହୁ ନିଖୋଜ ମାମଲାରେ ଗତ ଜୁନ୍ 15 କେନ୍ଦ୍ର ମାନବାଧିକାର କମିଶନଙ୍କ ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହୋଇଥିଲେ। ମାନ୍ୟବର କମିଶନ କେସ୍ ରେଜିଷ୍ଟର କରିବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଗତ ଅଗଷ୍ଟ 8 ଓଡ଼ିଶାର ପୁଲିସ ଡିଜିଙ୍କୁ 4 ସପ୍ତାହ ଭିତରେ ବିସ୍ତୃତ ତଦନ୍ତ ରିପୋର୍ଟ ଦେବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଥିଲେ। ହେଲେ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାନ୍ୟବର କମିଶନଙ୍କ ନିକଟରେ ଓଡ଼ିଶା ପୁଲିସ ଡିଜି କିଛି ତଦନ୍ତ ରିପୋର୍ଟ ନ ଦେବାରୁ ପୁଣି କମିଶନ ନିକଟରେ ଅପିଲ କରିଛନ୍ତି ମୋନାଲିସା। ପିଞ୍ଝାରପୁରର 2 ବର୍ଷର କୁନି ଝିଅ ପିହୁ ଗତ ଅଗଷ୍ଟ 9 ଗାଁଦାଣ୍ଡରେ ଖେଳୁଥିବା ସମୟରେ ନିଖୋଜ ହୋଇଯାଇଛି। ପିଞ୍ଝାରପୁର ଥାନାରେ ଅପହରଣ ମାମଲା ରୁଜୁ ହୋଇଥିଲେ ବି ପୁଲିସ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନ୍ୟାୟ ଦେଲା ନାହିଁ। ଓଲଟା ପିଞ୍ଝାରପୁର ପୁଲିସ ତାଙ୍କୁ ଓ ତାଙ୍କ ପରିବାରକୁ ମାନସିକ ନିର୍ଯାତନା ଦେଉଥିବାର ଅଭିଯୋଗ କରିଥିଲେ ମୋନାଲିସା। ଆଜି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ ଜନ୍ମଦିନ, 76 ବର୍ଷରେ ପାଦ ଦେଇଛନ୍ତି ନବୀନ। ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କୁ ଜନ୍ମଦିନର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ଏହି ଅବସରରେ ସୁସ୍ଥ ଦୀର୍ଘାୟୁ କାମନା କରିଛନ୍ତି ମୋଦି। ସେହିପରି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଜନ୍ମଦିବସର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ। ମହାପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ନିକଟରେ ସିଏମ୍ଙ୍କ ଦୀର୍ଘ ଓ ନିରାମୟ ଜୀବନ କାମନା କରିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ। 1946 ଆଜିର ଦିନରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ। ସେପଟେ ଜନ୍ମଦିନ ନ ପାଳିବାକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛନ୍ତି। ଏହା ସହ ନବୀନ ନିବାସ ନ ଆସିବାକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନିବେଦନ କରିଛନ୍ତି। ଅବସରରେ କୋଭିଡ୍ରେ ମୃତ୍ୟୁ ପରିବାରକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବାକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଆହ୍ୱାନ କରିଛନ୍ତି। ଏହାସହ ରକ୍ତଦାନ ଭଳି ମହତ୍ କାର୍ଯ୍ୟ ହେବା ଜନ୍ମଦିନ ପାଇଁ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଶୁଭେଚ୍ଛା ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି। ମନ୍ଦିରରୁ ମୂର୍ତ୍ତି ଚୋରି, ଭୁବନେଶ୍ୱର ହରିଦାସପୁର ସ୍ୱପ୍ନେଶ୍ୱର ମନ୍ଦିର ତାଲା ଭାଙ୍ଗି ପିତ୍ତଳ ମୂର୍ତ୍ତି ଚୋରି କରି ନେଇଛନ୍ତି ଦୁର୍ବୃତ୍ତ। ଚଳନ୍ତି ପ୍ରତିମା ସହ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ଓ ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖରପୁରଙ୍କ ମୂର୍ତ୍ତି ଚୋରି ହୋଇଛି। ଚୋରି ହୋଇଥିବା ମୂର୍ତ୍ତିର ମୂଲ୍ୟ ପ୍ରାୟ 500,000 ହେବ। ତେବେ ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ପୁଲିସ ପହଞ୍ଚି ତଦନ୍ତ ଆରମ୍ଭ କରିଛି। ଘଟଣାରେ କିଛି ସ୍ଥାନୀୟ ଯୁବକଙ୍କ ହାତ ଥିବା ସନ୍ଦେହ କରାଯାଉଛି। 5:30 ବେଳେ ରମେଶ ଆମର ଯେ ଅଛି କମିଟି ମେମ୍ବର ଜଣେ, ସେ ଖବର ଦେଲେ। ମୁଁ ସେଠୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଉଠିକି ଆସିଲି ଭୋର 5:30। ଆସିକି ଦେଖିଲା ବେଳକୁ ଭିତର ତାଲା ଭଙ୍ଗା ହେଇଛି, ଗୋଟେ ବାହାରେ ଗୋଟେ ସିଗାରେଟ୍ ଖଣ୍ଡିଆ ପଡ଼ିଛି, ଆଉ ବାହାରେ ଗୋଟେ ପତାକା ପଡ଼ିଛି। ସେଠୁ ଭିତରକୁ କବାଟ ଖୋଲିକି ଆମେ ପଟପଟ ନେଲୁ, ସେଠୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୁଁ ଷ୍ଟଲିଂ। ସମୟ ସରିଛି, ବୁଲେଟିନ୍ କୁ ଏଡ଼ ସରିଛି, ମୋତେ ବିଦାୟ ଦିଅନ୍ତୁ, ନମସ୍କାର।